सो हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। जैसे कि आप लोग जानते होंगे, मैंने अभी जो है रिसेंटली 12 तारीख को अपनी जो है यामाहा रेजर सर्विस सेंटर पे दी है, क्योंकि फ्रंट पैनल से जो है नॉइस आ रहा था। और मैंने दी थी 12 तारीख को और आज है 18 तारीख और उनका फ़ोन नहीं आया है कि भाई आपकी गाड़ी हो गई है, और उसका स्टेटस के लिए भी फ़ोन नहीं आया कि भाई गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। तो अभी मैं जो है सर्विस सेंटर पे कॉल लगाने वाला हूँ और देखते सर्विस हो गई है, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई नहीं होगी, क्या बोल रहे हैं और गाड़ी कब रिपेयर हुई है, तो देखते हैं। तो ये नंबर है, उस पर कॉल करते हैं। हेलो हेलो हेलो, આવે છે અવાજ આવે છે? ગાડી એક સર્વિસ માટે આપી હતી, તે સ્ટેટસ પૂછવાનું હતું એનું। 12 તારીખે યામાહા રેઝર 125 2470 નંબર। हाँ रेजर, हाँ रेजर। हाँ दीपेश बात करूँ। ક્યારે કર્યું છે? હમણાં જ આવી જાઉં? તો એ ક્યારે બની? તમે તો કોલ બી નહીં કરે। મેં તમને કીધું મેં ખાલી 3-4 દિવસ બહાર છે, પછી તો આવી જવાનો। તો હમણાં આવી જાઉં? ઠીક છે, તો આવી જાઉં છું, એ બાજુ છું, આવું તો છું। सो ये जो नंबर था वो राकेश भाई का था, जो वहाँ पे एग्जीक्यूटिव है, सर्विस एग्जीक्यूटिव, उनका ही नंबर था। तो उनको कॉल करके बोला, पूछा कि भाई हो गया है, तो बोल रहे हो गया है। तो चलिए चलते हैं वहीं पे और मिलते हैं सीधा सर्विस सेंटर पे कि क्या स्टेटस है बाइक का, नॉइस आ रहा है नहीं आ रहा है और प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुई कि नहीं है। वो तो बोल रहे हैं कि हो गई है, लेकिन अपने एंड से भी एक बार देख लेते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या फिर नहीं हुई है। तो मिलते हैं सीधा सर्विस सेंटर पे। हाँ 241 चल तो इसमें जाना मरिया लोग आज है जो ले। तो सर्विस सेंटर पहुंच गए और राकेश भाई बोल रहे कि कंप्लीट हो गया है। हाँ जो ले बोल रहे हैं कि हो गया है। तो चलिए एक बार जो है गाड़ी चालू करके चला के भी देख लेते हैं। तो जो पहले साउंड आ रहा था पिकअप लेते समय, वो अभी नहीं आ रहा है। तो कुछ तो इन्होंने किया है, देखते हैं। अशोक भाई तो सबसे पहले जो नॉइस सुन के आते हैं, उसके बाद जो है इसके स्क्रैच वगैरह भी टेस्ट करेंगे। तो पैनल का नॉइस तो अभी फ़िलहाल नहीं आ रहा है, लेकिन अंदर की तरफ चलते हैं, अंदर वाले रास्ते पे। वहाँ पे जो है थोड़े बम्पी रोड्स है, पोर्टल वाले।
जिस रास्ते पर जो टेस्ट ड्राइव करने आए थे, नॉइज़ सुनने के लिए आए थे, उसी रास्ते पे वापस आए, लेकिन अभी जो है नॉइज़ नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है। तो जो है कुछ ना कुछ तो अंदर किया है, रिपेयर किया है, मतलब साउंड अभी नहीं आ रहा है। तो अच्छी बात है कि जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। फिर भी एक बार जो है भगा के देख लेते हैं। तो टेस्ट ड्राइव करके है, अभी नॉइज़ जो है नहीं आ रहा है पैनल से। यहाँ से जो नॉइज़ आपको सुनाई दे रहा था अभी नहीं आ रहा है। तो चलिए एक बार स्क्रैच भी देख लेते, अगर उन्होंने कुछ स्क्रैच किया होगा तो देख लेते एक बार। वैसे दिख तो नहीं रहा है, काम बढ़िया किया हुआ है। सो फाइनली जो है प्रॉब्लम सोल्व हो गई है और स्क्रैच मुझे नहीं दिख रहा है। तो चलिए राकेश भाई से मिलते हैं, पूछते हैं कि भाई क्या उन्होंने किया और किस वजह से जो है नॉइस आ रहा था। और हमारे साथ जो है यहाँ पे अशोक भाई हैं, उनको यहाँ से बोलते हैं कि अभी आप अकेले चले जाओ। थैंक यू हम लोग को छोड़ने के लिए, यहाँ पे हमें छोड़ने के लिए। अब अपनी जो है बाइक लेके जाएंगे और वो कार लेके निकल जाएंगे ऑफिस के लिए। तो चलिए आप अपना सफ़र पूरा करिए ऑफिस तक, हम मिलते हैं फिर ऑफिस में। हाँ, इनको कार की चाबी देनी पड़ेगी। है कि राकेश भाई 2 मिनट टाइम, 2 मिनट टाइम से आओ ना, बात आओ। तो ये जो है राकेश भाई है, यहाँ के सर्विस एग्जीक्यूटिव, इन्होंने हमारी बात सुनी और जो प्रॉब्लम एग्जैक्टली सॉल्व करके दी है हमें। तो एग्जैक्टली प्रॉब्लम थी क्या, आप बता सकते हो आप? ये जो बॉडी पैनल है उसमें नीचे का जो फुटबोर्ड रहता है ना, ओके। उसमें थोड़ा प्रॉब्लम था। तो हमने आपने जैसे बोला था कि राकेश भाई एक बार गाड़ी खोल के देखिए, तो हाँ। हम वो जो भी हमको भी थोड़ा डाउट था कि भाई कस्टमर भी कह रहा है, तो एक बार हम चेक कर लेते हैं प्रॉपरली। तो वहाँ से हमें एक थोड़ा सा एक क्लू पॉइंट मिला, जो बॉडी और जो बीच का जो फुटबॉल रहता है उसके बीच में जो एक बॉल्ट आता है वो थोड़ा लूज था और थोड़ा सा गैप था फिटिंग ऑफ टाइम एट द टाइम टी है वहाँ पे, हाँ, मतलब कंपनी वेयर हाउस के अंदर, वहाँ से फॉल्ट मिला। और ये आगे जाके भी हमें इसके लिए बेनिफिट मिलेगा, कस्टमर आएगा और ऐसा कंप्लेन हमें मिलेगी कि भाई तो कुछ ऐसा हुआ है गाड़ी के अंदर के वाइब्रेशन आ रहा है, कुछ नॉइज़ कंटिन्यू नॉइज़ आ रहा है, तो उस टाइम हमें हेल्पफुल रहेगा इजीली सॉल्व इसका। आपका भी थैंक यू। तो आपको भी थैंक यू, हमारी जो है बात आपने सुनी और प्रॉब्लम सॉल्व करके दी है। थैंक यू वेरी मच। तो आपकी बाइक में अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आप यहाँ के आपके जो है सर्विस सेंटर के एग्जीक्यूटिव को समझिए अच्छी तरह से, तो वो भी आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व करके इजीली दे देंगे। और चलिए अब चलते हैं घर की तरफ। तो ये वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो जो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, वीडियो पर कमेंट भी कर लीजिएगा कि आपकी गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम है तो किस तरह से है और क्या आपको जो है सॉल्यूशन दिया गया है।
और इस चैनल को जो है सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।